If a child is chewing cloths, chewing toys, or lying on the floor, this is usually not bad behavior. It's often sensory need. जी हाँ, जब आपका बच्चा कपड़े चबाता है और कभी स्लीव्स चबाता है तो हम समझते हैं कि ये बच्चा बदतमीज़ी कर रहा है और हम उससे डांटते भी हैं, तो ये ऐसा नहीं है। उसके जो 5 सेंसेस हैं उनकी नीड्स हैं। द चाइल्ड इज ट्राइंग टू रेगुलेट his body. The solution is not stopping the behavior, it's meeting the need in a safer, structured way. तो किस तरीके से हम बच्चे को इन आदतों से हटा सकते हैं, इनकी सेंसरी नीड्स को किस तरह पूरा कर सकते हैं? हाँ जी, उनको क्रंची और च्यूइंग फूड्स देकर, उनको कैरेट्स दें ताकि वो उनको क्रंची कैरेट्स खा सकें, उनको शुगर फ्री गम दे सकते हैं। और उनको क्या कर सकते हैं, इस चीज़ का सलूशन क्या है कि वो लाइंग ऑन द फ्लोर कि ज़मीन पे क्यों लेटता है, तो वो चाहता है कि उसके साथ जो है आप हग करें और उसको फिज़िकल टच दें ताकि उसकी बॉडी में जो खेलने को दिल करता है और उस चीज़ को पूरा कर सकें। और ये सबसे बढ़कर बच्चों में ये नीड किस तरह पूरी होंगी, व्हेन दे वर्क टुगेदर, जब आप उनके साथ सिर्फ खेल के वक्त गुजारना नहीं है, मगर उसकी बजाय आप उनके साथ जो काम आप जिस काम में भी मशगूल हैं वो उनके साथ करें और उनको अप्रिशिएट करें। ना सिर्फ क्रंची स्नैक्स देखें बल्कि उनको जंपिंग भी करें, आपके साथ जंपिंग करें, वो क्लाइंबिंग करें, आपके साथ डीप ब्रीथिंग करें। पिलो के साथ उनको आप उनकी बॉडी को प्रेशराइज करें, वो पिलो गेम खेल सकते हैं और उनके साथ डीप प्रेशर ना सिर्फ उनके साथ खेल के बल्कि उनके साथ उनके फ्रेंड्स को भी इन्वॉल्व करें। सिर्फ बच्चे को अपनी ज़ात तक महदूद ना रखें। बच्चा दरअसल अपने ही एज ग्रुप के बच्चों के साथ खेलना चाहता है और वो बोर फील करता है क्योंकि ये सारी निशानियां हैं उसके बोर होने की। सो उनका नाखून चबाना, स्लीव को चबाना साबित करता है कि उनका सोशल इंटरेक्शन इज लो। Thanks for watching, dear friends. Don't forget to tap subscribe, hit like, and share this video with your buddies. Stay tuned with Creative Kids.